हेलो फ्रेंड्स, ये D2000 है फुल ब्रिज पे। इस सर्किट को मैंने PL सर्किट से निकाला था। इसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी जो मैंने सॉल्व की हैं। प्रॉब्लम्स आपकी इस सेक्शन में है और कुछ इधर भी है। फिलहाल मेरे पास स्पीकर नहीं है इसके लिए। ये 10 इंच के स्पीकर है और ये बोर्ड फुल ब्रिज पे है। नियर अबाउट 2 ohms पे 3000 वाट आउटपुट करेगा। मैं स्पीकर्स को जोड़ करके जैसे ही ऑन करता हूँ ये प्रोटेक्ट मोड पे चला जाता है, OCP ऑन हो जाती है इस पे, इसलिए कि वो स्पीकर को सेंस नहीं कर पा रहा है। अगर मैं लगा के ऑन भी कर देता हूँ तो ये मेरे स्पीकर्स चल जाएंगे। ये वर्किंग कंडीशन में है और इसको चलाने के लिए मिक्सर से 1.5 वोल्ट 1.5 वोल्ट का इनपुट चाहिए मिनिमम। विदाउट 1 to 1.5 वोल्ट ये ऑन नहीं होता है इनपुट। और सप्लाई के लिए ये 25 पे मैंने ट्राई किया था, ये नहीं चला। मिनिमम सप्लाई इसको करीब 50 से 90 वोल्ट चाहिए। अगर आपके पास छोटे स्पीकर्स हैं तो इस बोर्ड को ट्राई ना करें। मैं रिकमेंड भी नहीं करूँगा इसको ट्राई करने का, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हैवी है। मैंने इसे बना लिया है लेकिन मैं इसको यूज़ कहाँ करूँगा मुझे नहीं समझ में आ रहा है। देखते हैं। स्पीकर्स होते तो मैं इसका साउंड टेस्ट कराता। अभी फ़िलहाल मेरे पास स्पीकर है नहीं। फ्यूचर में कभी होगा मैं साउंड टेस्ट करा दूँगा। इसकी PDF और सर्किट डायग्राम मैं प्रोवाइड नहीं कराऊँगा, इसलिए कि ये ऑलरेडी EL सर्किट पे है, आप वहाँ से ले सकते हो। और मैं रिकमेंड भी नहीं करूँगा कि आप इसे बनाएं, क्योंकि इस सेक्शन में जो प्रॉब्लम है उससे आपको, अगर आप बना भी लोगे तो आवाज़ बहुत हल्की आएगी, बहुत ही माइनर आएगी। मीन्स कि सर्कुलर वेव अप डाउन होता है तो वन साइड की ही साउंड आएगी, वन साइड की साउंड नहीं आएगी। फिलहाल अभी और भी सर्किट्स क्यू में है। इधर बहुत ढेर सारी रखी हुई हैं, उनको मैं ट्राई करूँगा। जो फुल्ली वर्किंग होंगी वही प्रोवाइड करूँगा, जो हाफ वर्किंग होंगी उनको मैं प्रोवाइड नहीं कराऊँगा। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।